अरे चिंकी, आज तुम लोग स्कूल नहीं जाओगे क्या? नहीं नहीं, आज हम लोग स्कूल नहीं जाएंगे। हमारे स्कूल में जानवरों ने हमला कर दिया है। अच्छा, चलो भाई देखते हैं कौन से जानवर है। ओह नो, ये देखो एक टीचर के ऊपर जानवर खड़े हैं और ये देखो स्कूल के ऊपर भी खड़े हैं। ओह माय गॉड, हमें किसी की हेल्प चाहिए। कौन करेगा हमारा हेल्प? चलो किसी से हम लोग मदद लेके आते हैं, नहीं तो ये तो टीचर को मार देंगे। मुझे लगता है सुपरमैन को बुलाना चाहिए। चलो सुपरमैन के यहाँ चलते हैं। ओह माय गॉड, सुपरमैन तो ज़मीन के नीचे धंसे हुए हैं। थैनोस उन्हें ज़मीन के नीचे गाड़ दिया है। अरे थैनोस भाई, हमारे सुपरमैन को छोड़ दो। नहीं नहीं, आज हम इन्हें नहीं छोड़ेंगे। बंदर मामा, अब तुम ही बचे हो, तुम्हारा गन दे दो। हमारे स्कूल में हमला हो चुका है और सुपरमैन भी ज़मीन के अंदर घुस गए हैं। तुम्हारा गन चाहिए? हाँ हाँ ले जाओ, मैं कब मना करता हूँ। चलो ये वाला गन ले जाते हैं, कितना सुंदर लग रहा है। ये मारो, चल। यस यस, हमने कर दिखाया। ये लो बंदर मामा, तुम्हारी बंदूक वापस ले लो। कल मैं तुम्हें पैसा दूंगा। हाँ, इसके लिए पैसा दूंगा। और एक गन मुझे चाहिए स्कूल के जानवर को मारने के लिए। चलो मार। यस यस, हमने कर दिखाया। चलो अब ये बंदूक बंदर मामा को रिटर्न कर देते हैं, नहीं तो वो गुस्सा हो जाएंगे। ये लो बंदर मामा, ये तुम्हारा बंदूक, अब रख लो। चलिए टीचर जी, मैडम जी, अब खड़े हो जाइए और अपना स्कूल की जगह। ओके ओके ठीक है, आप लोग क्लास कंटिन्यू कीजिए। मैं इन जानवर को जंगल में फेंक कर आता हूँ। नहीं नहीं, हमें ऐसा मत करो, हम भी पढ़ने आए थे। अरे गंदे जानवर, जानवर भी कभी पढ़ते हैं क्या? चलो ट्रक में बैठो और तुम सबको मैं जंगल में फेंक कर आता हूँ। चलो सब लोड हो जाओ, आज एक ही साथ सबको लेके जाऊँगा, किसी को नहीं छोड़ूंगा। अरे माफ़ करना भाई, फिर कभी नहीं आएंगे। ओके, फिर कभी मत आना। फिर टीचर को कभी परेशान मत करना। बच्चों का स्कूल आज एब्सेंट कर दिया तुम लोग ने। चलो सबको लोड करो फटाफट। Dum da da dum. Bum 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 bum.